दोस्ते एक जंगल में हंस का बहुत सुन्दर जोड़ा रहता है दोनों हंस के जोड़े काफी सुन्दर थे जब उनका बच्चा पैदा होता है तो वो इसे देखकर चौक जाते हैं क्योंकि वो काले रंका होता है दोनों हंस अपने बच्चे को ताने मारते रहते थे कि तु काला है और तुने हमारी समाज में ना कटवा दी है बहुत दिनों बाद आखिरकार हंस के जोड़े को दूसरा बच्चा होता है और वो बहुत सुन्दर और सफेद रहता है आखिरकर दोनों हंस खुष हो जाते हैं मगर उन्हें अपने काले बेटी से नफरत होती है एक दिन तोता राजा जंगल की पार्टी में सभी पक्चियों का आमंत्रित करता है सभी पक्चियों और उनके परिवार वहां इकटे होते हैं जब तोता राजा काले हंस को देखता है तो बोलता है कि तुम तो हंस के नाम पर कलंक हो ये सब सुनकर काले हंस काफी दुखी हो जाता है और जब पार्टी खत्म होती है तो वो अपने घर चले जाता है झाल है